What you are about to learn is gonna change your world and unleash the lion inside you. Welcome to channel, my name you yek aisa channel hai jo dedicated hai brain aur uski power ko, aur aaj hum janenge how to start a conversion. Now, what is the biggest fear of a person when he is starting conversation? The fear of rejection. Rejection ka fear, the fear of rejection jo hota hai, wo sabse bada dar, sabse bada jo kisi bhi cheez ko, kisi bhi person ko, kisi bhi start karne se pehle rokne wala hota hai, ye hota hai. To, hota kya hai? Basically, jo pehle 5 second hote hai, kisi bhi first impression jise hum bolte hai, the first 5 second when anybody sees you, koi bhi aapko dekhta hai, the first 5 second, bahut hi jyada important hoti hai, isme bahut kuch chala hota hai, notice kar rahe hote hai, aapki body language, notice ho rahi hoti hai, how which you are walking, how, what is your confidence level, what is your secrets, what is your thing. So the thing you will show us samne wale person ko in 5 seconds is gonna determine how great or how well you are. The first impression is the best impression, and the first impression is the last impression. So let's just start how to start a conversation. तो मैं आपको दूंगा वो तीन पॉइंट्स, वो तीन स्टेप्स जिनकी हेल्प से आप बन सकते हैं द बेस्ट कन्वर्जन स्टार्टर एंड गिव योर फर्स्ट इंप्रेशन एज द बेस्ट इंप्रेशन. सो द पॉइंट नंबर 1 इज ऑलवेज शो योरसेल्फ इन डिमांड एंड इन अ पावरफुल वे. अब ज्यादातर लोग क्या करते हैं, बेसिकली व्हेन यू आर स्टार्टिंग कन्वर्जन विद एनीवन, इवन अ बॉस और अ गर्ल और एनीथिंग, दे जस्ट लाइक फ्लाइंग बर्ड्स, हल्का कभी इधर एंड जस्ट वॉचिंग लाइक दिस एंड दैट एंड देन. Don't do this. ऐसा कुछ भी करने की जरूरत नहीं है. Basically, show yourself in a demanding way and a powerful way. Eye contact, body language, always show up as a powerful with full confidence. आपको इधर उधर झांकने की या किसके पीछे जाने की या कुछ करने की जरूरत नहीं. Just go straight and show the power inside you. And this first impression will really help you to generate the best impression. The second way is eye contact. ये कहा जाता है psychology में eyes आर द डोर टू द ब्रेन. आपके दिमाग में जो कुछ चल रहा होता है वो आपकी आंखों में चल रहा है. तो द आई कॉन्टैक्ट इज द मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग. आपने कभी मैनेज किया है, आपने कभी देखा होगा कि वेन यू आर इन अ क्लब द बॉडी गार्ड रियली वॉच यू विद आई कॉन्टैक्ट. आप जब उसके साथ पहली बार आई कॉन्टैक्ट बनाते हो एंड इन 3 seconds योर आइज विल बी डाउन लाइक दिस. तो होता क्या है, बेसिकली देयर आर, अगर दो मेल के बीच में अगर आई कॉन्टैक्ट हो रहा है तो जो लेस कॉन्फिडेंस पर्सन है, जो बीटा मेल जिसे हम बोलते हैं, विल लाई डाउन हिज आइज. सो ऑलवेज कीप योर आइज up and make a contact at least for 5 seconds. Alpha man, being an alpha, unleashing the lion inside you really help you to be the best, to give the best impression. So always keep your eye contact and don't remove your eyes from any person. At least make them for 5 seconds. 5 seconds ke liye jaruri aapne eye contact banana hai with a girl, with a boss, with a teacher, with anyone who you are trying to give your first impression. The third step to give the best first impression and start a conversation is allow people feeling relaxed near you and let them feel great about themselves. Unke kabhi bhi comfort zone mein mat jaiye. Logo ko apne aas paas, jo bhi log aapke paas से उन्हें रिलैक्स फील करवाइए. दिस इज द मेन की. नाउ लोग आपको पसंद इसलिए करेंगे, द फर्स्ट इंप्रेशन का ये जो थर्ड स्टेप है, इससे द फर्स्ट स्टेप यू हैव शोन योर सेल्फ एज पावरफुल, द सेकेंड स्टेप आपने दिखा दिया कि यू आर एन अल्फा मेल एंड यू कैन डू एनीथिंग विद योर आई कॉन्टैक्ट. नाउ थर्ड इज लेट देम फील रिलैक्स नियर यू, लेट देम फील सेफ नियर यू. तो इससे बेसिकली होगा क्या कि पीपल विल फाइंड ग्रेट थिंग्स इनसाइड यू. तो लोग आपके नज़दीक रहने पर कैसे रिलैक्स फील करेंगे, इसके लिए सबसे पहले आपको रिलैक्स फील करना होगा. अब दूसरे कैसे रिलैक्स फील करेंगे, अगर आप ही अनकंफर्टेबल महसूस कर रहे हैं या किसी से बात करने में, स्टार्ट करने में आपको हल्का सा झिझक फील हो रही है, यू आर फीलिंग लिटिल बिट शाय, तो द बेस्ट थिंग टू रिमूव दिस इज गो इन टू मोर एंड मोर. जो चीज़ आप बार बार करते हैं उसमें आप एक्सपर्ट हो जाते हैं, ये बात आप भी जानते हो, मैं भी जानता हूँ, एंड इट इज़ एन यूनिवर्सल ट्रूथ. तो जितने ज़्यादा सोशल इंटरेक्शंस में आप जाएंगे, जितनी ज़्यादा बार आप ट्राई करेंगे, एट स्टार्ट यू मे फील रिजेक्शन, बट धीरे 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 जब जैसे जैसे आप में हैबिट डेवलप होगी, ये आपके सबकॉन्शियस ब्रेन में फीड हो जाएगा एंड सूनर यू विल बी मोर कॉन्फिडेंट. ऑलवेज रिमेंबर गाइज, वो पर्सन जो पूरी माउंटेन को मूव करता है, स्टार्ट करता है विद ए स्मॉल स्टोन. एक छोटे से स्टोन को हटाने से वो उस माउंटेन को पूरी तरह से हटाना स्टार्ट करता है. तो एवरी सिंगल सोशल इंटरेक्शन, जिस जो भी आप सोशल इंटरेक्शन करते हैं, वो एक छोटे छोटे स्टोन है, और जितना ज़्यादा आप स्टोन्स को हटाते जाओगे उतना ज़्यादा माउंटेन मूव होती जाएगी. एंड विद दैट सेड गाइस, अगर आपको ये वीडियो पसंद आई तो गिव अ लाइक एंड कमेंट डाउन बिलो व्हाट डू यू लाइक अबाउट दिस वीडियो. शेयर दिस विद वन मोर पर्सन जिसे आपको लगता है कि इस वीडियो की जरूरत है. थैंक यू फॉर वॉचिंग द वीडियो. Have a nice day.